श्री सीतारामचंद्राभ्यां नमः। श्री सीताराम स्वयंवर नारद मोह। जय गणपति गिरिजासुवन रिद्धि सिद्धि दातार, विघ्न हरण मंगल करण दया करहु करतार। दया करहु करतार लीजिए स्वामी खबर हमारी, शेष सुरेश रटे निशिवासर ऋषि मुनि तपधारी। ध्यान निरंतर धरने से प्रभु मिलत पदारथ चारी, मनोकामना पूर्ण करिए कीजय मति अवारी। हे गणपति गणनायक, हे गजवदन विनायक, विनय मम चित धर लीजय। श्री सिया राम का कहूँ चरित्र, ज्ञान दान प्रभु दीजय। कहूँ राम गुण गाथ, भरद्वाज सादर सुनहु। भव भंजन रघुनाथ, भज तुलसी तज मान मद। हिमगिरि गुहा एक अति पावन, बह समीप सुरसरी सुहावन। आश्रम परम पुनीत सुहावा, देखि देवऋषि मन अति भावा। निरख शैल सरि विपिन विभागा, भयउ रमापति पद अनुरागा। देवर्षि नारद, हिमालय की यह गुफा अत्यंत पावन है। समीप में ही सुहावनी सुरसरी की पावन जलधारा प्रवाहित हो रही है। पहाड़, नदी एवं जंगल का यह भाग परम पुनीत एवं सुहावना आश्रम जैसा स्थल है। इच्छा हो रही है कि इसी पुनीत स्थान पर कुछ समय तक रमापति विष्णु भगवान के कमलवत चरणों का स्मरण करूं, किंतु मैं साप के कारण ज्यादा देर कहीं ठहर नहीं सकता। ठीक ठीक, कोई बात नहीं। साप के गति को श्री हरि के स्मरण से रोककर रमापति के पद कमल में अनुराग लगाता हूँ। सुमिरत हरि साप गति बाधी, और सहज विमल मग मन लाग समाधि। दृश्य अमरावती। अमरावती स्वर्ग में इंद्र का दरबार, सभासदों के साथ सुरपत देव राजेंद्र विराजमान हैं। नृत्य गान हो रहा है। सभासद बोलिए देवराजेंद्र की जय। देवराजेंद्र, मैं हूँ इंद्र, मुझे जानते हर खासो याम हैं। तावे हैं देव परिजन जिनके बसर तमाम हैं। मालिक हूँ देवलोक का कहलाता हूँ सुरपति, सर झुकाते देवता सुबह और शाम हैं। हर सूबे अजमा के रोबे, अदब करे कामा धनुष को देख। आफताप आंधी से चल रहे, बस इतने ही मेरे काम हैं। दासी हैं बिजलियां बादल मेरे गुलाम हैं। मैं हूँ इंद्र सुरपति वरुणपति मेघराज, 33 कोटि देवों का मैं हूँ राजाधिराज। ताज हूँ परियों का मैं, जमदादिकों का रक्षपाल। वज्रधारी मैं प्रबल हूँ दुष्ट जन का महाकाल। ब्याल हूँ उनके लिए जिनको की कोरा शान है, चूर कर देता उसे जिनको बहुत अभिमान है। ध्यान है जिनका हरि पर उनका मैं रक्षक सदा, जो न भजते राम को उनके लिए मेरी गदा। हो प्रजा या बादशाह दोनों पे मेरी सम नजर, धर्म से होती विजय पाप से मचता कहर। राजा हूँ मैं कौम का इंद्र है मेरा नाम, बिन परियों के तई मुझे कहाँ आराम। तख्त बिछाओ जगत में अय मेरे गम ख्वार, जी मेरा है चाहता आज करूं दरबार। लाओ परियों को बुला महफिल के दरमियान, बारी बारी नाच कर मुजरा करें बयान। अय मेरे दरबारियों, मेनका रंभा रेणुका आदि परियों को महफिल में हाजिर करो। आज मेरा दिल नृत्य गान सुनने का है। दरबार में नृत्य गान होता है। मुनिगति देख सुरेश डेराना। देवराजेंद्र, क्यों तड़कता तख्त मेरा फड़कता बाँह बायां। आंख भी देती गवाही क्यों रंज दिल शोक छाया। रूठ बैठा है विधाता या कोई करतार है, याद करता है स्नेही या कोई दिलदार है। भूकंप है या कोई ज्वाला है, या किसी देव की माया है, जिसके प्रबल प्रेरणा से सिंहासन यह थर्राया है। देखो यह चांद कांपता है, झुरमुट सा हिलता जाता है। 49 पवन थर्राते हैं, सूरज भी हिलता जाता है। दूतो देवो जाओ देखो, कैसी यह विकट समस्या है। लग गई समाधि पुरारी की,
या कोई खास तपस्या है। दूत, देवराज इंद्र की जय हो। समाचार है कि हिमालय के गुफा में देवर्षि नारद जी समाधिस्थ हैं। देवराज इंद्र, अहो आप क्या नारद बाबा सर राज ताज को धारेंगे, इन जटा जूट के बदले में सिर सुंदर मुकुट संवारेंगे, क्या खाक न तन पे धारेंगे, मुख पे मुस्कों की खुदाई है, तलवार बांधने वाले हैं या यूं ही ठग सत पाई है, क्या नाम हमारा सुना नहीं या जानबूझकर भूल गए, या राज संपदा लेने को तू अपने मन में फूल गए। सभासदों, मित्र कामदेव को दरबार में बुलाया जाए। कामह बोल कीन्ह सन्माना, सहित सहाय जाहु मम हेतु। देवराजेंद्र, हे रति के पति एक हिमगिर गुहा, जिसमें नारद भजन में लगाई लगन, बांध कर श्वास हरिका वो सुमिरन करें, ध्यान में इस घड़ी हो रहे हैं मगन। सहित सेना के हे काम सहसा ही अब, जाओ जाओ यहाँ से करो तुम गवन, मेरे उर बीच संतोष होगा तभी, ध्यान छूटे मुनि का करो ये यतन। कामदेव, हे पुरंदर जी यह काम मेरे लिए है तनक भी नहीं सत्य मानो बचन, ध्यान जाते ही नारद का खंडित करूं, मैं अभी ही करूंगा यहाँ से गवन। पर बताओ मुझे ऐसा करते हो क्यों, तुम उजाड़ो हो काहे किसी का सदन, हरिभजन से ऋषि को उठाना चहो, सिद्ध होगा तुम्हारा यो कारज कवन। देवराजेंद्र, हे मदन ध्यान ऋषि का न छूटा यद्यपि, तो बड़ी विपदा हमको उठानी पड़े, जाएंगे हो अलग हाई आनंद सब, संकटों की विकट मार खानी पड़े। शीघ्र कीजिए जतन ना तो दिन रैन अब, काम कहनी दुखों की कहानी पड़े, मेरी पदवी के स्वामी नारद बने, छोड़नी मुझको ये राजधानी पड़े। कामदेव, मित्र घबराओ नाउर में धीरज धरो, कर यहाँ से गवन अभी जाता हूँ मैं, ध्यान तोड़ूं ऋषि का न देरी करूं, मित्र वचन सत्य तुमको सुनाता हूँ मैं। हो के निश्चिंत बैठो भवन आपने, उन पे सहसा विजय करके आता हूँ मैं, चीज नारद है क्या ये कहो तो सही, सुरपति विश्व विजयी कहाता हूँ मैं। देवराजेंद्र, अय कामदेव, रंभा रेणुका मेनका आदि परियों तथा देवगणों को सहायता हेतु लेकर शीघ्र प्रस्थान करो। चलो हरस ही जलचर केतु, सुना सीर मन मोह त्रासा, चहत देव ऋषि मम पुरवासा, जे कानी लोलुप जग माही, कुटिल काक इव सबहि डेराही। सूख हाड़ लय भाग सठ, स्वान निरख मृगराज, छीन ले जन जानि जड़, तिम सुरपति न लाज। तेहि आश्रम ही मदन जब गयऊ, निज माया बसंत निर्मयऊ, कुसुमित विविध बिटप बहुरंगा, कूजहि कोकिल गुंजहि भृंगा, चली सुहावन त्रिविध बयारी, काम कृषानु बढ़ावन हारी। रंभादिक सुर नारी प्रवीणा, सकल असम सर कला प्रवीणा, करहि गान बहुतान तरंगा, बहुविधि क्रीड़हि पानि पतंगा। रंभादिक सुर नारी, छोड़ो मुनि जी माला, सामने खड़ी है बाला, माला छोड़ो कमंडल छोड़ो, और छोड़ो मृग छाला, सामने खड़ी है बाला। छोड़ो मुनि जी माला, सामने खड़ी है बाला, रंभा परी है नाम हमारा, सब परियों में आला, सामने खड़ी है बाला, छोड़ो मुनि जी माला। मुनि बाबा तोरे आँखों में काली घटा, मुनि बाबा तेरी सुंदर छटा, तेरे सिर पर जटा, देख नजर उठा, मुनि बाबा तोरे आँखों में काली घटा, मुनि बाबा देख सहाय मदन हरसाना, कीन्हे से पुनि प्रपंच विधि नाना, काम कला कछु मुनि न व्यापी, निज भय डरे मनोभव पापी। सीम की चापी सकै को तासु, बड़ रखवार रमापति जासु, सहित सहाय सभीत अति, मान
मानिहारी मन मैन, और गहेस जाय मुनि चरण तब, कहि सुठ यारत बैन। कामदेव त्राहिमाम त्राहिमाम त्राहिमाम, देवर्षि नारद जी त्राहिमाम। निज सहाय के साथ ही चरणन नाऊं माथ, त्राहि त्राहि मैं शरण हूँ, दया करो मुनिनाथ। दया करो मुनिनाथ, आपके तप की अद्भुत माया, जिसके कारण देवराज का इंद्रासन थर्राया। सुरपति खौफ खाए के दिल में मुझको तुरत बुलाया, भंग तपस्या करन हेतु प्रभु हमको यहाँ पठाया। साथ रंभादिक नारी मारती नयन कटारी, खिली सब बारी बारी, नित्य कला सब करि करि हारी, पर डिगा न सत्य तुम्हारी। भयउ न नारद मन कछु रोसा, और कहि प्रिय बचन काम परितोषा। नारद जी, अय कामदेव चिंता न करो, जो होना था वह तो हो ही गया, ऐसी गलती दोबारा किसी के साथ मत करना। हे कामदेव क्यों डरते हो, मुनियों को आता क्रोध नहीं, क्या कहें मगर सुरनायक को, आया क्यों अब तक बोध नहीं। जाकर कहना सुरनायक से, वे हों ऐसे गुमराह नहीं, वह संपत्ति उन्हें मुबारक हो, उसकी मुझको परवाह नहीं। सूखी हड्डी ले चला स्वान, पर सिंह देख घबराता है, मृगराज कहीं ले छीन नहीं, यह सोच भागता जाता है। जाकर कहना तुम कामदेव, नारद को न राज की इच्छा है, वन में जाकर के तप करना, ऐसी मुनियों को दीक्षा है। एकांत प्रभु का भजन करें, हम मुनि हैं धर्म हमारा है, पर देवराज तप भंग करें, यह अनुचित कार्य तुम्हारा है। कामदेव, अपराध क्षमा हो महामुने, आज्ञा का पालन होगा। नाई चरण सिरु आयसु पाई, गयौ मदन तब सहित सहाई। मुनि सुशीलता आपन करनी, सुरपति सभा जाय सब बरनी। देवराजिंद्र, अच्छा संदेश मुझको सुना के मदन, मेरे उर बीच धीरज बंधाओ तनक। ध्यान खंडन ऋषि का हुआ या नहीं, ऐ मनोभव ये मुझको बताओ तनक। कामदेव, मैं तो पछताया वृथा वहाँ जाए के, हे पुरंदर खबर क्या बताऊं तुझे। अच्छा संदेश होता तो देता सुना, क्या बताऊं तुझे क्या सुनाऊं तुझे। देवराजेंद्र, क्या कहा है बचन मीन केतन तुमन, जिसे सुन के ही ये दुख पैदा हुआ। हाल सच सच बताओ ना देरी करो, क्या हुआ क्या हुआ क्या हुआ क्या हुआ। कामदेव, बहुत बातों में क्या बात सच्ची कहूँ, चाल कोई भी मेरी वहाँ ना चली। हार मैं ही गया जीत मुनि की हुई, सारी बुद्धि मेरी कर किनारा चली। आज्ञा पा श्रीमान का गया मुनि के पास, किंतु वहाँ जाकर प्रभु होना पड़ा हताश। होना पड़ा हताश, खास जो थे उपचार हमारे, नाच गान सब कला दिखाकर रंभादिक सब हारे। सकल कला कर थके हृदय में अपना मान बिसारे, मुनि का ध्यान न डिगा पुरंदर, तब से हुए न न्यारे। हम सब दिल से हारे, चरण गह जाय पुकारे। मुनि तब खोले नैना, मुनि कुपित नहीं हुए हृदय से, बोले मीठे बैना। सुन के सबके मन अचरज आवा, मुनि प्रशंसी हरि सिरु नावा। तब नारद गवने शिव पाही, जीता काम अहमिति मन माही। मार चरित शंकर ही सुनाए। हे भोलेनाथ, आज मेरा मन बहुत प्रसन्न है। प्रसन्नता का कारण यह है कि आज मैं अचानक हरि कीर्तन करते करते हिमालय की एक गुफा में पहुंच गया। वहाँ की रमणीयता को देखकर कुछ समय भगवान विष्णु के चरणों का स्मरण करने की इच्छा हुई। बैठकर प्रभु के चरणों का स्मरण करने लगा, मन समाधिस्थ हो गया, जिसके कारण इंद्र का सिंहासन डिगा। इंद्र ने कामदेव को अनेकों परियों एवं देवों के साथ मेरा ध्यान डिगाने हेतु भेजा। कामदेव ने अपनी कलाओं से
बसंत ऋतु का निर्माण कर अनेक प्रकार से प्रयास किया, लेकिन जब मेरा ध्यान नहीं डिगा तब आर्त पुकार करते हुए शरण ग्रहण किया। हे आशुतोष भगवान, आज मैंने कामदेव पर विजय प्राप्त कर लिया। अति प्रिय जानि महेश सिखाए। अय नारद जी, आप ज्ञानी और रमापति विष्णु के अनन्य भक्त हैं। आपके लिए कामदेव पर विजय प्राप्त करना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, किंतु आपके द्वारा बताए गए चरित्र में अहंकार परिलक्षित हो रहा है। बार बार बिनवो मुनि तो ही जिम यह कथा सुनाए हूँ मोही, तिम जन हरि सुनाए हूँ कबहूँ, और चले हूँ प्रसंग दुराए हूँ तब हूँ। शंभु, हे मुनिनाथ, मैं आपसे बार बार विनय कर रहा हूँ कि यह प्रसंग जो आपने हमसे कहा विष्णु भगवान के सम्मुख कभी नहीं कहिएगा। यदि प्रसंग बस चल भी जाए तो अवश्य छिपाकर रखिएगा, इसी में आपका कल्याण है। शंभु दीन उपदेश हित नहीं नारद ही सुहान, और भरद्वाज कौतुक सुनहु हरि इच्छा बलवान। राम कीन्ह चाहहि सोई होई, करे अन्यथा अस नहीं कोई। शंभु बचन मुनि मन नहीं भाए, तब बिरंच के लोक सिधाए। ब्रह्मदेव, आओ आओ पुत्र नारद, आज बड़े प्रसन्न दिखाई पड़ रहे हो, क्या कारण है? नारद जी, पिताजी, प्रसन्नता का विषय ही है। आज मैंने कामदेव पर विजय प्राप्त कर लिया। ब्रह्मदेव, पुत्र नारद, तुम रमापति विष्णु के कृपा पात्र हो, तुम्हें अहंकार नहीं करना चाहिए। रमापति विष्णु भगवान को अहंकार अप्रिय है, अतः यह प्रसंग विष्णु भगवान को नहीं सुनाना, अन्यथा अमंगल होगा। एक बार करतल कर बीना, गावत हरिगुण गान प्रवीणा। क्षीर सिंधु गमने मुनिनाथा, जहाँ बस श्री निवास श्रुति माथा। हरस उठे मिली रमा निकेता, बैठे आसन ऋषि समेता। बोले बिहस चराचर राया, बहुते दिनन कीन मुनिदाया। भगवान विष्णु, आइए आइए मुनिनाथ, आइए आसन ग्रहण कीजिए। कहिए मुन्नाथ, किधर से आगमन हो रहा है? बहुत दिनों बाद आपने यहाँ आने की कृपा की। कामचरित नारद सब भाखे, यद्यपि प्रथम बरज शिव राखे। नारद जी, जय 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 श्रीनिवास प्रभु, जय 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 श्रुतिनाथ। विजय काम पर कर लिया हमने स्वामीनाथ। स्वामी, मैंने खूब डटकर मान मारा मान का, हो गया नीचे को सर उस दुष्ट खल का काम का। लेके सेना साथ में हल्ला मेरे ऊपर किया, यत्न सब निष्फल गया दुनिया के दावेदार का। अंतहार खा मन में, गिरा आकर चरणन में। विनय तब मेरी कीन्ही रमापति, तब उससे मैंने जा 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 कह दीनी। अति प्रचंड रघुबर कै माया, जेहि न मोह अस को जग जाया। रूख बदन करि बचन मृदु, बोले श्री भगवान। तुम्हारे सुमिरन ते मिटहि, मोह मार मद मान। सुन मुनि होई मोह मन ताके, ज्ञान विराग हृदय नहीं जाके। ब्रह्मचरज व्रत रत मति धीरा, तुमहि की करई मनोभव पीरा। हे नारद जी, तुम मुझे प्यारे प्राण समान, तुम्हारे सुमिरन ते मिटहि, मोह मार मद मान। हे ऋषि जी, तुम्हारे भजन से मिटे काम मद मोह, इसमें नहीं है कसर। ज्ञान वैराग्य उनके न भीतर बसे, मोह उनके हृदय में बनाता है घर। ब्रह्मचारी है सरस आप मति धीर हैं, कर सके काम तुम पर कैसे असर। धन्य है हे मुनि आपको धन्य है, जीत सकते हो जग को नहीं कुछ कसर। नारद कहे सहित अभिमाना, कृपा तुम्हारी सकल भगवाना। बिनु कृपा आपके कुछ भी होता नहीं, चाहे कोई करे क्यों न कितना जतन।
आपकी ही कृपा से मिली है विजय, दीन असरण शरण स्वामी संकट हरण। जीत हो जाए तो है दया आपकी, हार होवे तो रूठे हैं संकट हरण। आपकी बिन कृपा कुछ भी होता नहीं, कहें सरस कृपा सिंधु तारण तरण। करुणा निधि मन दीख विचारी, उर अंकुरेव गर्व तरु भारी। बेग सोमय डारी हम उपारी, प्रण हमार सेवक हितकारी। मुनिकर हित मम कौतुक होई, अवश्य उपाय करब मैं सोई। इस समय मुनिनाथ के हृदय में अहंकार का वृक्ष अंकुरित हो रहा है, उसे मैं शीघ्र उखाड़ दूंगा, क्योंकि हमारा प्रण सेवकों का हित करना है, जिसमें मुनि का कल्याण होगा और मेरा कौतुक। अब मैं अवश्य वही उपाय करूंगा। तब नारद हरिपद सिरुनाई, चले हृदय अहमिति अधिकाई। श्रीपति निज माया तब प्रेरी, सुनहु कठिन करनी तेहि केरी। बिरचेउ मगमहु नगर तेहि, सत योजन विस्तार। श्रीनिवासपुर ते अधिक, रचना विविध प्रकार। बसहि नगर सुंदर नर नारी, जनु बहु मनसिज रत तनुधारी। तेहि पुर बसई शील निधि राजा, अगणित हय गय सेन समाजा। सत सुरेश सम विभव विलासा, रूप तेज बल नीति निवासा। विश्व मोहिनी तासु कुमारी, श्री विमोह जिसु रूप निहारी। सोई हरि माया सब गुण खानी, शोभा तासु की जाय बखानी। करई स्वयंवर सो नृपबाला, आए तह अगणित महिपाला। मुनि कौतिकी नगर तेहि गयऊ, पुरवासिन सब पूछत भयऊ। सुनि सब चरित भूप गृह आए। नारद मुनि, अय भाइयों, यह कौन सा नगर है? इसकी शोभा अपार है। यहाँ के राजा का क्या नाम है? नगर सजाया गया है, क्या कोई उत्सव है? ड्योढ़ीवान, मुनिनाथ, इस नगर का नाम श्रीनगर है। यहाँ के राजा शील निधि हैं। उनकी पुत्री विश्वमोहिनी का स्वयंवर है। हे स्वामी, चलिए महाराज दरबार में ही हैं। मुनि नारद दरबार में पहुँचते हैं। महाराज शील निधि उनका स्वागत करते हैं। करि पूजा नृप मुनि बैठाए। शील निधि, महाराज आपके चरणों में शील निधि का प्रणाम। आइए मुनिनाथ, आसन ग्रहण कीजिए। है आज बड़ो मम भाग्य महामुनि, जो कीन्ही कृपा इत आयन की। सरस के ही भांति बखान करे, जो दशा ही चौगुन चायन की। मख तेज भरी रावरी मूरति, कीन्ही कृपा जो दिखायन की। दृग धन्य हुए यह भूमि तरी, जब डाल दई रज पायन की। नारद मुनि, धन्य हो राजन, आप ऐसा क्यों न कहें। बड़ाई बोलती है बोल मुँह से बोलने वाली, वही झुकती है फल फूलों से लदी होती है जो डाली। बड़ा विद्वान जो होता है, वचन गंभीर कहता है। गहरी नदी का पानी सदा रुक के बहता है। आनि दिखाई नारदहि भूपति राजकुमार, कहहु नाथ गुण दोष सब, इनके हृदय विचार। शील निधि पुत्री को मुनिराज को दिखाते हुए, हे मुनिनाथ, यह मेरी पुत्री, इसका आज स्वयंवर है। इसकी हस्तरेखाएं देखकर पुत्री के गुण एवं दोषों का वर्णन करने की कृपा करें। देखि रूप मुनि बिरति बिसारी, बड़ी बार लग रहे निहारी। लक्षण तासु बिलो की भुलाने, हृदय हरस नहीं प्रगट बखाने। जो एहि बरई अमर सोई होई, समर भूमि तेहि जीत न कोई। लक्षण सब बिचारी उर राखे, और कछुक बनाए भूप सन भाखे। सेवहि सकल चराचर ताहि, बरई शील निधि कन्या जाहि। अय राजेंद्र, आपकी सुता हर प्रकार से सुलक्षणा है, इसमें कोई दोष नहीं है। अच्छा महाराज, अब हमें चलने की आज्ञा दें, क्योंकि हम अधिक देर तक कहीं ठहर नहीं सकते।
सुता सुलक्षण कहि नृप पाही, नारद चले सोच मन माही। करों जाय सोई जतन बिचारी, जेहि प्रकार मोहि बरे कुमारी। मन लागत नाही भजन में, एक बाला बसी मोरे मन में। जप तप कछु न होई यही काला, एक बाला बसी मोरे मन में। हे विधि मिलई कवन विधि बाला, यह बाला बसी मोरे मन में। हरिसन मागों सुंदर ताई, एक बाला बसी मोरे मन में। होई हैं जात गहरु अति भाई, एक बाला बसी मोरे मन में। मोरे हित हरि सम नहीं कोऊ, एक बाला बसी मोरे मन में। एहि अवसर सहाय सोई होऊ, एक बाला बसी मोरे मन में। बहुविधि विनय कीन्ह तेहि काला, हे प्रभो दास व्याकुल विकल हो रहा। है हिये बीच धीरज सबर ही नहीं, घट घट वासी कहाँ सो रहे इस घड़ी। क्यों न लेते सरस की खबर ही नहीं। मन की मन में ही भगवान रही जाए अब, काज बिगड़े है तुझको फिकर ही नहीं। दीन बंधु दया सिंधु दीनन पति, दर्श देने में रखिए कसर ही नहीं। प्रगट्यो प्रभु कौतुकी कृपाला। भगवान विष्णु, कहो तात नारद, मुझे किस लिए याद किया है। प्रभु बिलोकी मुनि नयन जुड़ाने, होई काज हिये हरसाने। अति आरति कहि कथा सुनाई, करहु कृपा करि होहु सहाई। आपन रूप देहु प्रभु मोहि, आन भांति नहीं पावऊँ ओहि। जेहि विधि नाथ होई हित मोरा, करहु सो बेगी दास मैं तोरा। हे प्रभु, आप घट घट के वासी हैं, सबके हृदय की बात को जानने वाले हैं। शील निधि राजा की पुत्री, अत्यंत ही सौभाग्यशालिनी रूपवती है। हे नाथ, मैं उससे विवाह करना चाहता हूँ, इसलिए आप मुझ पर कृपा करके मेरी सहायता कीजिए। यदि आप अपना स्वरूप कुछ समय के लिए मुझे दे दें तो मैं उसे प्राप्त कर सकता हूँ। मुझे दूसरा कोई उपाय नहीं दिखाई पड़ रहा है। हे नाथ, मैं आपका दास हूँ, शीघ्र वही उपाय कीजिए जिससे मेरा कल्याण हो। निज माया बल देख विशाला, ही हंसी बोले दीन दयाला। जेहि विधि होई परम हित, नारद सुनहु तुम्हार। सोई हम करब न आन कछु, बचन न मृथा हमार। ऐ नारद जी सुनो, जिस प्रकार आपका परम हित होगा मैं वही उपाय करूंगा। मेरा वचन मिथ्या नहीं हो सकता। कुपथ माग रुज व्याकुल रोगी, वैद न देई सुनहु मुनि जोगी। एहि विधि हित तुम्हार मैं ठहूं। ऐ मुनि जी, जिस प्रकार रोग से व्याकुल रोगी कुपथ्य की माग करे लेकिन वैद्य नहीं देता, उसी प्रकार मैं आपका हित करूंगा, यही प्रण कर लिया है। अच्छा जाओ मुनि, हम करेंगे वही जिसमें हो सब तरह से तुम्हारा भला। वैद्य रोगी को देता कुपथ ना कभी, चाहे रोगी करे क्यों न कितनी गिला। हम करेंगे उसी भांति हित आपका, जिस तरह वैद्य रोगी का करता भला। वचन होगा ये मिथ्या हमारा नहीं, कहें सरस हो ऋषिवर तुम्हारा भला। कहियस अंतर हित प्रभु भयउ, माया विवश भय मुनि मूढ़ा। समुझी नहीं हरि गिरा निगूढ़ा, गवने तुरत तहारी सिराई। जहाँ स्वयंवर भूमि बनाई, निज निज आसन बैठे राजा। बहु बनाव करि सहित समाजा, मुनि मन हरसि रूप अति मोरे। और मोहि तजि आनहि बरहि न भोरे। नारद मुनि, बड़ा सुंदर हमें रूप हरि ने दिया, पेश अब तो किसी की पड़ेगी नहीं। भूल कर भी कभी शील निधि की सुता, अन्य भूपों को अब तो बरेगी नहीं। मुनिहित कारण कृपा निधाना, दीन कुरूप न जाय बखाना। सो चरित्र लखि काहू न पावा,
नारद जानि सबहि सिरुनावा। रहे तहाँ दुई रुद्रगण, ते जानहि सब भेव। और विप्रवेश देखत फिरहि, परम कौतुकी तेव। जे समाज बैठे मुनिराई, हृदय रूप अहमिति अधिकाई। तेह बैठे गण महेश गण दोऊ, विप्रवेश गति लखै न कोऊ। करहि कूट नारदहि सुहाई, नीक दीन हरि सुंदरताई। पहला गण, देखो भैया ये महाराज बड़े सुंदर हैं, भगवान ने इन्हें कितना सुंदर रूप दिया है। रीझहि कुंवर राजकुंवर छवि देखी, इन्हीं बरहि हरि जानि बिसेखी। सत्य है भैया, इनकी सुंदरता को देखकर राजकुमारी इन्हीं पर मोहित हो जाएगी। भगवान हरि जानकर विशेष रूप से इन्हीं से विवाह करेगी। मुनि मोह मन माथ हाथ पराए, हंसहि शंभुगण अति सचुपाए। यद्यपि सुनहि मुनि अटपट बानी, समुझि न परय बुद्धि भ्रम सानी। काहुन लखा सो चरित बिसेखा, सो स्वरूप नृप कन्या देखा। मरकट बदन भयंकर देहि, देखत हृदय क्रोध भातेहि। सखी संग लय कुंवरी तब, चलि जनु राज मराल। और देखत फिरई महीप सब, कर सरोज जयमाल। जेहि दिसि बैठे नारद फूली, सो दिसि तेहि न बिलोकी भूली। पुनि पुनि मुनि उकसहि अकुलाहि, देखि दशा हर गण मुसुकाहि। धरि नृप तनु तह गयौ कृपाला, कुंवरी हरसि मेलेउ जयमाला। दुलहिन लय गए लच्छी निवासा, और नृप समाज सब भयउ निराशा। मुनि अति बिकल मोह मति नाठी, और मन गिर गई छूटी जनु गांठी। तब हरगण बोले मुसुकाई, निज मुख मुकुर बिलोकहु जाई। हरगण, क्यों मुनिनाथ, नृप कन्या ने आपको पसंद नहीं किया क्या? आपका रूप तो बहुत सुंदर है। अरे महाराज, आप जाइए, अपना मुंह दर्पण में देख कर आइए। यों ईस मुनीस का बंदर का शकल है, सब रूप रंग ठीक मगर दुम की कसर है। अस कहि दो भागे भय भारी, बदन दीख मुनि बारी निहारी। बेसु बिलो की क्रोध अति बाढ़ा, और तिन्हि सराप दीन अति गाढ़ा। नारद मुनि, होहु निशाचर जाय तुम, कपटी पापी दोऊ। हंसेहु हमहि सो लेहु फल, बहुरी हंसेहु मुनि को। पुनि जल दीख रूप निज पावा, तदपि हृदय संतोष न आवा। फरकत अधर कोप मन माही, सपदि चले कमलापति पाही। देहौं श्राप की मरिहौं जाई, जगत मोरि उपहास कराई। नारद मुनि क्रोध में, विष्णु विष्णु विष्णु, ठहरो विष्णु, आज तुम्हें मैं श्राप दूंगा या स्वयं मर जाऊंगा। तुमने संसार में मेरी हंसी कराई है। बीचहि पंथ मिले दनुजारी, संग रमा सोई राजकुमारी। बोले मधुर बचन सुर राई, मुनि कह चले बिकल की नाई। हे मुनिनाथ, आप व्याकुल होकर कहाँ जा रहे हैं? सुनत बचन उपजा अति क्रोधा, माया बस न रहा मन बोधा। पर संपदा सकहु नहीं देखी, तुम्हारे ईर्ष्या कपट बिसेखी। मथत सिंधु रुद्रहि बौरायो, और सुरन प्रेरि विष पान करायो। अय विष्णु, तुम्हारे हृदय में हमेशा ईर्ष्या व कपट रहता है। तू पराई संपत्ति नहीं देख सकता। जब सिंधु का मंथन हुआ, तब तुमने भगवान शंकर को बावला बनाकर देवताओं को प्रेरित कर विष पिला दिया। असुर सुरा विष शंकरहि, आपु रमा मनि चारु। और स्वार्थ साधक कुटिल तुम, सदा कपट व्यवहार। असुरों को वारुणी, शंकर जी को विष,
वह स्वयं श्रेष्ठ मणि रमा धारण कर लिया। तुम सदा अपना ही स्वार्थ साधते हो, हमेशा तुम्हारा व्यवहार कपटपूर्ण रहता है। परम स्वतंत्र न सिर पर कोई, भावई मन ही करहु तुम सोई। भले ही मंद मंद ही भल करहु, विस्मय हरस न ही कछु धरहु। विष्णु, तुम अपने हृदय को परम स्वतंत्र समझ बैठे हो, क्योंकि तुम्हारे ऊपर कोई नहीं है। इसलिए अच्छे को बुरा और बुरे को अच्छा बनाते हुए तुम्हारे हृदय में न प्रसन्नता होती है और न विस्मय होता है। डहक डहक परिचय सब काहू, अति असंक मन सदा उछाऊ। करम शुभाशुभ तुम ही न बाधा, अब लगी तुम ही न काहू ही साधा। धोखा दे देकर सबसे परिचित हो गए हो, इसलिए अत्यंत निसंकोच होकर मन में प्रसन्न रहते हो। शुभ और अशुभ कर्म तुम्हारे मार्ग में बाधक नहीं होते, क्योंकि तुम्हारी मुलाकात अभी तक किसी साधक से नहीं हुई है। भले भुवन अब बायन दीन्हा, पावहु गे फल आपन कीन्हा। बंचे मोहि जवन धरि देहा, सोई तन धरहु साप मम एहा। अय विष्णु, तुमने मनुष्य का शरीर धारण करके मुझे धोखा दिया है। मैं तुम्हें शाप देता हूं कि वही मनुष्य शरीर तुम्हें धारण करना होगा। तुमने अच्छे घर में बयाना दिया है, अपने किए फल का अब तुम्हें अवश्य फल प्राप्त होगा। कपियाकृत तुम कीन हमारी, करिहहि कीस सहाय तुम्हारी। मम अपकार कीन तुम भारी, नारी बिरह तुम होब दुखारी। तुमने मेरा बंदर का रूप किया है, तो वही बंदर तुम्हारी सहायता करेंगे। और तुमने नारी के लिए मेरा बहुत बड़ा अपकार किया है, इसलिए तुम्हें भी नारी का विरह भोगना पड़ेगा। यह मेरा श्राप है। जब मथा आपने क्षीर सिंधु कर दिया बाबला शंकर को, देवताओं द्वारा बुलवाकर विष पिला दिया गंगाधर को। शुभ अशुभ कर्म का त्रास नहीं, तुम परम स्वतंत्र निडर से हो। अपना ही काम साधते हो, औरों के लिए गरल से हो। जब भले भुवन बायन दीन्हा, निश्चय उसका फल पाओगे। है ईर्ष्या कपट भरा मन में, अब उसका फल तुम पाओगे। लो साप तुम्हें मैं देता हूँ, अब तुमको उसको तुम स्वीकार करो। जिस मनुज रूप से छला मुझे, उस रूप को अंगीकार करो। जो बानर रूप दिया मुझको, वह बंदर तुम्हें सहाई हो। जिस हेतु सरस अपकार किया, वही नारी बिरह दुखदाई हो। साप शीस धरि हरस ही, प्रभु बहु विनती कीन। हे मुनिनाथ, क्रोध के कारण आपको कष्ट हुआ, क्षमा करें। मैं आपके साप को प्रसन्नता पूर्वक अपने सिर पर धारण करता हूँ। निज माया के प्रबलता करसि कृपा निधि लीन। जब हरि माया दूरी निवारी, नहि तह रमा न राजकुमारी। तब मुनि अति सभीत हरि चरना, गहे पाहि प्रण तारति हरना। मृषा होय मम साप कृपाला। हे प्रभु, प्रण को पूर्ण करने वाले, आर्त के दुख को हरण करने वाले प्रभु, पाहि माम प्राहि माम, मेरा श्राप व्यर्थ हो जाए। मम इच्छा कह दीन दयाला। हे मुनिनाथ, यह सब मेरी इच्छा से हुआ है, आप शोक न करें। मैं दुर्वचन कहे बहु तेरे, कह मुनि पाप मिटहि किम मेरे। व्याप गई माया प्रभु तुम्हारी, दिया मोहि भरमाई। तेहिते भूल हुई प्रभु मोसों, कहि दुर्वचन सुनाई। पाहि पाहि प्रण तारति हरना, हे प्रभु दीन दयाला। मृषा होय मम साप विशाला, करिए कृपा कृपाला। मैं दुर्वचन कहे बहु तेरे, किया पाप बड़ भारी। सरस पाप मिटहि किम मेरे, कीजय कृपा खरारी। जपहु जाय शंकर सतनामा, होई हृदय तुरत विश्रामा। को नहीं शिव समान प्रिय मोरे, असि प्रतीति
तजहु जनि भोरे। अय मुनिनाथ, आप भगवान शंकर के सतनाम का जप कीजिए, आपके हृदय को तुरंत विश्राम प्राप्त होगा। शंकर के समान प्रिय मुझे दूसरा कोई नहीं है। ऐसा जानकर स्वप्न में भी उनका नाम मत भूलिएगा। जेहि पर कृपा न करहि पुरारी, सो न पाव मुनि भगति हमारी। अस उर धरि महि बिचरहु जाई, अब न तुम्हि माया नियराई। अय मुनि जी, जिस पर भगवान शंकर की कृपा नहीं होती वह हमारी भक्ति नहीं प्राप्त कर सकता। ऐसा हृदय में धारण करके पृथ्वी पर विचरण कीजिए, अब तुम्हारे नजदीक माया नहीं आएगी। जपहु जाय शंकर सतनामा, छाड़ सकल चतुराई। को नहीं शिव समान प्रिय मोहि, सत्य सुनहु मुनिराई। जेहि पर कृपा न करहि पुरारी, सो नर शिवहि बिहाई। सो न पाव मुनि भगति हमारी, करिके कोटि उपाई। शंक त्यागी उर धरि त्रिपुरारी, बिचरहु महिमह जाई। काम क्रोध मद मोह लोभ, माया न सरस नियराई। बहुविधि मुनि प्रबोधि प्रभु, तब भय अंतर ध्यान। सत्यलोक नारद चले, करत राम गुण गान। हरगन मुनि जात पथ देखी, विगत मोह मन हरस बिसेखी। अति सभीत नारद पहि आए, गहि पद आरत बचन सुनाए। हरगन हम न विप्र मुनि राया, बड़ अपराध कीन्ह फल पाया। साप अनुग्रह करहु कृपाला। हरगण अति सभीत आयौ प्रभु पाही, चरण परौ मुनिराई। आशुतोष शिव शंकर हरगण, हम न विप्र समुदायी। बड़ अपराध कीन फल पायौ, मुनिवर होई सहाई। साप अनुग्रह होई कृपाला, दीजय सरस बताई। बोले नारद दीन दयाला, निश्चर जाय होहु तुम दोऊ। वैभव विपुल तेज बल होहु, भुजबल विश्व जितब तुम जहिया। धरिहहि विष्णु मनुज तनु तहिया। विशाल वैभव तेज और बल से युक्त दोनों भाई निशाचर अवश्य बनोगे। अपने भुजाओं के बल से जब तुम दोनों भाई विश्व को जीत कर अपने बस में कर लोगे, तब भगवान विष्णु मनुष्य शरीर धारण करेंगे। समर मरण हरि हाथ तुम्हारा, होइहु मुकुत न पुण्य संसारा। संग्राम भूमि में तुम दोनों भाई भगवान विष्णु के हाथों मारे जाओगे, तब तुम्हारी मुक्ति हो जाएगी, पुनः संसार में नहीं आना पड़ेगा। दो अपराध कीन बड़ मोरा, जाय निशाचर होऊ। वैभव विपुल तेज बल बढ़ी हैं, जीती हैं रण नहीं को। भुजबल विश्व जीत तुम लइहो, तीनों लोक मझारी। मनुज रूप तब विष्णुधारी हैं, दीनन के हितकारी।